हेलो एवरीवन, दिस इज सोल एंड इट्स मी एंड वेलकम बैक टू mukbangsoul। आज हम करने वाले हैं स्पाइसी नूडल्स चैलेंज और ये हमारे पास 2x स्पाइसी नूडल्स हैं जो देखने में बहुत ही मजे की लग रही है और स्पाइसी भी लग रही है। जो मैंने स्पाइसी खाई थी वो देखने में स्पाइसी थी, पर मेरी जो उसके बाद हालत हुई थी तो हाँ, चलो पहले नूडल्स हो गए और जल्दी से स्टार्ट करते हैं। बस कर दो, कोई कंपटीशन ही नहीं। पानी ना पानी, एक मिनट। नूडल्स मेरे गले में स्टक हो गई थी। यार बहुत फाड़ लेगी इस चैलेंज को मेरे। लेकिन मैं इतने बुरे तरीके से नहीं हारी, पीछे जब मैं हारती हूँ ना तो बी की ज़्यादा नूडल्स खत्म हो जाती है मेरे पास। बहुत हाँ, मैं मतलब बी पहले खत्म कर देती है, मेरे पास ज़्यादा पड़ी होती है, लेकिन आज बहुत कम से मैं हारी हूँ। क्या हुआ, जब मैंने पहली बार ली ना मेरे बहुत बुरा ये दर्द चेस्ट में फंस गया, इतना बुरा दर्द हो रही थी। मैंने कहा फिर भी बस एक बार मैं नूडल्स चैलेंज हारी हूँ, दूसरी बार नहीं हारना मैंने। मेरे लिप्स बर्न हो रहे हैं, हालांकि मैंने बहुत ज़्यादा खाया, पता नहीं अब कैसे विन कर गई हूँ। आज बहुत बड़ी बारिश है। मेरे इतनी बड़ी बारिश नहीं कि मेरे खाना स्टक कर गया था गले में यहाँ पे। मेरा भी सेम, और मेरे अभी भी दर्द हो रही है। मैं पानी पी थी ना, पानी भी फंस गया यहाँ पे, बहुत जलन हो रही है। मेरे भी यहाँ पे ना लिप्स के लिए सारी बर्निंग हो रही है। लेकिन आज मजा आया है ना। हाँ, मुझे मजा आया आज है बहुत और मुझे fast खुशी खाया है कि दोनों ने। हाँ बहुत कम से आ रही है, इतना से है बस। भारी हो हाँ, नहीं हाँ। पड़ता ज्यादा से यार। वरना मुझे नूडल्स में ज्यादा बुरे तरीके से हरा देती हो ना। नहीं मैंने बस आप मेरी सबसे माफ है। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई फूड या फूड चैनल के साथ। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज।